दोस्तों आज बात करने वाले हैं अजिथ्रोमाइसिन 500 mg की टैबलेट के बारे में। क्या होती है ये? तो अजिथ्रोमाइसिन 500 mg जो होती है ये एक एंटीबायोटिक होती है। बहुत बढ़िया वर्क करती है। और किस कंडीशन में वर्क करती है ये? हमारे थ्रोट में स्किन इन्फेक्शन, थ्रोट में इन्फेक्शन, गले में खराश बहुत ज़्यादा हो रही है, गला दर्द कर रहा है आपको, कुछ घुटने में बहुत दर्द हो रहा है, इसके अलावा निमोनिया में भी ट्रीट किया जाता है इसे। तो बहुत अच्छी एंटीबायोटिक होती है अगर हम बात करें एजिथ्रोमाइसिन की। तो इसको जनरली हम लोग क्या करते हैं, इसका जो डोज होता है सुबह और शाम में होता है। खाना खाने के बाद हम लोग लेते हैं। 250 mg का जो डोज है वो सुबह और शाम है। 500 mg हम लोग नॉर्मली दिन में सिर्फ एक बार लेते हैं खाना खाने के बाद। और उसी से हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अगर नहीं होती है तो आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं, सिर्फ इसी एक मेडिसिन के भरोसे ना रहें। थैंक यू।